guys, good morning. Welcome to back to another video. तो guys मैंने अभी उठा रिसेंटली अभी उठा मैं तो ब्लॉग शूट कर रहा हूँ. तो ठीक है guys, मिलते हैं थोड़ी देर बाद. तो guys मैं अभी पापा के लिए टिफिन देने जा रहा हूँ. तो चलते हैं चलो. तो गाइस मैं और प्रीतम घूमने आए हैं ट्रेन. प्रीतम हाई करो. ব্লগে দেখাবি না না দেখাবো না আমার বন্ধু. तुझे बोल लिया আজকে এদিকে চলে गया. प्रीतम हाई. मैंने बोला कि मैं यहाँ पे आ रहा हूँ तो वीडियो करने को, वो वीडियो स्टार्ट नहीं किया. सही गाइस, तो तुमने देखा कि मैं प्रीतम के साथ घूमने गया था तो घर आ गया. तो चलो पढ़ाई करते उसके बाद थोड़ी देर मिलते. चलो फिश खाते चलो. गाइस मैं एक न्यू रास्ते से चल रहा हूँ. तो जल्दी चलो. हम घूमने आए हैं सागर. प्रीतम কেমন আছিস? সাইকেল চুরি করে আসছিস? এদেরকে চোর এই জন্য কিন্নার বাজার দেখলে ধরে মারো. এদেরকে কিন্নার বাজার থেকে ধরে মারো. भाई थोड़ी है तो जाना. भाई छोड़िए तो चलो. वो लोग वहाँ पे है तो चलते चलो. भाई और आसमान आज भी बहुत खराब है. तो चलते हैं गाइस घर. चलते अभी বেশ ঠিক আছে. আছিস না পরে দেখে নেবো. হয় নেলি গেলি না কিন্তু দেখে নেবো. তো দেখে. तो गाइस मैं घर आ गया. मम्मी मेरे लिए थोड़ा पोहा बनाई है तो खाते चलो. ऐसा आज का वीडियो इतना ही तक. आशा करता हूँ आपको ब्लॉग अच्छा लगा होगा और मुझे भी खाना है पोहा. तो खाते चलो और आपसे कल मिलते हैं. गुड नाइट. बाय.